अगर अपने फोन पर जिसका नंबर उसी के नाम से रिंगटोन उसी के नंबर पर कैसे आप लगाएंगे। इधर आते हैं, सीखते हैं। इधर ये फोन हमारा फोन पर गया, फिर जाकर ये हमारा नाम है, ये हमारा नंबर है। ये नंबर पर क्लिक करके ये सेटिंग रिंगटोन पर जाना। सेटिंग रिंगटोन पर कोई भी फोन लगाएगा इस पे लग जाएगा।